मान है। मैं आज़ाद कश्मीर से आया हूँ। कोटली तत्तापानी हमारा शहर है। तो ये मुझे जो है ना कि ये शटीका का दर्द था बहुत सख्त। बहुत मैंने इलाज करवाया, बहुत इलाज करवाया, तो उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ा। तो मैं जब इनके पास आया, आपके पास आया, डॉक्टर साहब के पास, तो मैं यहाँ से बहुत फ़र्क महसूस कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वो जो टीके लगवाते हैं, हम दवाइयाँ लेते हैं, उससे ये इलाज मैं कहता हूँ कि 100% जो है ना, अल्लाह ने इस इलाज के अंदर शिफा रखी है। ठीक है। और मेरे सब जो है ना कि अपने भाइयों से ये गुजारिश है कि इधर आप आएँ और इसी इलाज से आप जो है ना मुस्तफ़ीद हों। ये ज़बरदस्त इलाज है।